हाँ, अगर आपने कुछ छोटा सा एक्सपेरिमेंट लगाना है, तजर्बा करना है, ज़्यादा नहीं, एक एक्सपीरियंस लेना है कि चलें आगे जाके मार्च अप्रैल में हमने ये काम करना ही करना है पोल्ट्री का, तो उसमें आप ना 500 बर्ड डालने, एक छोटे से कमरे में छोटा सा शेड बनाए। एक पोल्ट्री को पहले कभी किसी टाइम पे जगह रिकमेंड करते थे 2 से 2.5 स्क्वायर फुट एक बर्ड को, अंडा देने वाली को, गोल्डन को और वाइट लेयर को। वो अब इतनी कम कर दिए जी, 1 से 1.5 से 2 फुट हम रिकमेंड करते हैं, तो बहुत होती है बस, ठीक है ना। जब से कंट्रोल शेड का कॉन्सेप्ट आया ना, कंट्रोल पोल्ट्री अंडा देने वाली ब्रीड ऐसी है, कंट्रोल शेड में सर्वाइव नहीं करती, सिर्फ ब्रायलर के लिए बना है कंट्रोल। अगर हम कह दें ना कि कंट्रोल शेडों में लोगों ने लाख लाख मुर्गी पाल ली, तो ठीक है कह दिया, गलत है, कह दिया हमने, गलत ही गाइड की। इसको चाहिए होती फ्रेश एयर सुबह के टाइम ना, पूरा दिन में वेंटिलेशन क्रॉस हो। वो जो उधर से कंट्रोल शेड की वेंटिलेशन भी होगी ना, वो भी आर्टिफिशियल है, एयर कूलर लगे हुए हैं, वो दूसरे एग्जॉस्ट बड़े बड़े लगे हुए, हवा को इधर से इधर पैक करें, इधर से इधर, इधर से गर्म हवा का झोंका आया तो एक दफ़ा तो परिंदा इफेक्ट होगा। ब्राइलर फिर उसको ना गर्मी को बर्दाश्त कर जाती है, पीठ खाली होती है, टूट पड़ी होती है, पता नहीं उसको किधर है किधर नहीं। लेकिन जो अंडे के लिए फार्मिंग करनी है वो ओपन शेड हो, सेमी कंट्रोल हो जाए, शेड हो, हवा का क्रॉस, वेंटिलेशन का क्रॉस ठीक हो। अगर वेंटिलेशन आपकी प्रॉपर नहीं है उसमें, तो फिर उसमें आप परिंदा आपको डिस्टर्ब होगा। कुछ टाइम यानी बाहर हम छोड़ सकते हैं, बाहर छोड़ दें, उससे आपकी प्रोडक्शन डिस्टर्ब होगी डिस्टर्ब होगी, जी, यानी कि अंडे देने वाली, अंडे देने मतलब में। उनको कंट्रोल में रखना लेकिन है। बिजनेस पर्पज के लिए आपको अगर करना है ना, तो आप प्रॉपर फीड चलाएंगे उसको, जो 1 दिन से लेके 18 हफ्ते तक फीड का फार्मूला है वो लगाएंगे। अगर ऑर्गेनिक आपने करना है ना, ठीक है, 18 हफ्ते तक आप उसको फीड चलाएं, और उसके बाद आप उसको ऑर्गेनिक पे लें, बाहर जैसे या बाहर खुली छोड़ दें। लेकिन उससे जो मुर्गी एक 7 दिन में 5 अंडे देगी ना, वो 3 पे आ जाएगी। और मुर्गी बिजनेस का पॉइंट यही है कि आप मुर्गी को उतनी एक क्वांटिटी है, 115 से 120 ग्राम फीड डेली दें एक परिंदे को, अगर डेली अंडा लेना है उससे आपने, और उसको प्रॉपर रोशनी दें 16 से 18 घंटे। रोशनी भी डिस्टर्ब होती है ना, कम हो गई फिर नुकसान है मालिक का, ज्यादा हो गई फिर मालिक का नुकसान है। रोशनी ज्यादा होती है परिंदा मरता है, रोशनी कम होती है मालिक मरता है, अगर ये इनको प्रोडक्शन नहीं आज़ाद जो आती। छोड़ते हैं बाहर, वो कैसा है? वो देसी अंडे का कॉन्सेप्ट है, प्योर देसी अंडा जो गाँवों में होता है ऑर्गेनिक। उसमें यह है कि उसके पैसे अच्छे मिल जाते हैं, जिन लोगों को आगाही है ना, प्रॉपर देसी और देसी करके बेचने हैं 2-4 फार्मर 12 वाली साइड पे, वो कहते हैं जी हमें 10-10 दिन 15-15 दिन पहले लोग बुकिंग करवा देते हैं, फिर हमारे पास होती है डिमांड, हम देते हैं, लेकिन उनको प्रोडक्शन कम होती है, ठीक है। एक हफ्ते के बाद एक जो आपने अंडा रोज 120 रुपये दर्जन बेचना है ना, वो आप एक क्लाइंट को अपने को दे रहे हैं 8 दिन के बाद 200 रुपये दर्जन, ठीक है, वो आपको 80 रुपये का प्रॉफिट होगा, लेकिन एक हफ्ते में जाते हो। हाँ, तो उसका तो खाना पीना तो लगा हुआ है, मगर वो लेट लेकिन होगा। ये जो अंडा आपका आ रहा है, जो फीड पे अंडा आ रहा है, ये आपका मार्केट में भी सीजन में जा रहा है अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक। जनवरी में मछलियाँ खुल जाती हैं 15 जनवरी से, क्योंकि आगे एक महीना इसमें लेना होता है बच्चे निकलने के लिए 21 दिन। तो वो फिर लोग ना मार्च और अप्रैल से चूज़ा डालना शुरू कर देते हैं अपने अपने शहर में ना, जिन्होंने गोल्डन डालना हो ना, तैयारी में सीजन ऑफ हुआ, जितना अंडा था जो मार्केट जा रहा है ठीक है, बाकी अंडा हैचरी में लगवाते हैं, आगे फिर वो चूज़ा सेल करते हैं, और चूज़े की मार्केट अच्छी खासी है। इस्लामाबाद से चूज़ा ना पंजाब पोल्ट्री का एक बहुत बड़ी बेस है, ऐसे ना गढ़ जिसको समझा जाता है पंजाब को, लेकिन फिर भी मंडी भावुद्दीन गुजरांवाला गुजरात साइड पे, जेलम साइड पे चूज़ा जो चीक है ना गोल्डन का, वो इस्लामाबाद की हैसियत पे जाता है, लोग डिमांड करते हैं अच्छा, जिनके यहाँ हैसियत से मतलब कि कितने डिस्टेंस तक ये चूज़ा जो है वन डे, कराची मतलब ले जाए, कोयटा ले, गिलगित ले, डब्बों में बंद। आज अगर अब इस टाइम चूजा निकला है ना, ये देखिए इस टाइम 3 बज रहे हैं, आज चूजा निकलना शुरू हुआ, चूजा निकलते निकलते भी एक दिन ले जाता है। पहला चूजा अब निकला ना, तो पूरा 10,000 चूजा निकल रहा है, तो कल 3 बजे तक 10,000 चूजा पूरा होगा आपका, ठीक है। आप वेट करेंगे कि जितने ज्यादा निकल रहे हैं, ये ना हो कि अंडा तोड़ के खुद ही बाहर फेंके, नहीं, वेट करेंगे 8 से 10 घंटे आप वेट करेंगे। फिर उसके फर्दर उसके 12 घंटे 14 घंटे तक चूजे को आप भूखा प्यासा सफर में रखें, कोई मसला नहीं, इशू नहीं होगा, कोई इशू नहीं। मतलब डेथ रेशो हाँ इतनी जी, नहीं क्योंकि वो होगी। फ्रेश निकला हुआ है, डेथ रेशियो होगी 100 मर जाएंगे, ज्यादा ज्यादा 10,000, इतनी ज्यादा नहीं। सफर में रहेंगे, हिलते जुलते रहेंगे, जहाँ पे आप उनको एक जगह इकट्ठा रखेंगे हैं, वहां पे चूजा एक दूसरे के साथ इकट्ठा होगा, अगर टेम्परेचर ठीक नहीं हुआ, सर्दी हुई, फिर चूजा एक तो दूसरे ये को जाके 10 को एचरी मरता है। वाले 4 हफ्ते के भी देते हैं, या बस वो नहीं, वो निकले डे तो, 1 पे देते हैं आखिरी वाले, मतलब कि वो सिस्टम नहीं है? नहीं वो